सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रेडमी फ़ोन में आप कीबोर्ड का जो साउंड होता है वह कैसे बंद करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने रेडमी डिवाइस के सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पे क्लिक करेंगे नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग को सिंपल क्या करना होगा कि आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। ठीक है, एडिशनल सेटिंग्स पे जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको जो पहला ऑप्शन मिलता है डायल पे टोन्स का, अगर ये ऑन है तो सिंपल आपको इसको ऑफ़ कर लेना होगा। ऑफ़ करने के बाद जो है आपको अब कीबोर्ड में कोई भी साउंड सुनाई नहीं देगा। ठीक है, तो सिंपल आप इस तरीके से अपने डिवाइस में, रेडमी के डिवाइस में कीबोर्ड का जो साउंड होता है उसको बंद कर सकते हैं। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।